हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आज फिर से एक नया ब्लॉग आ रहा है, आप सब ब्लॉग में बने रहिए। ब्लिंकिट से आया है हेडफोन, मिश्रा जी मंगाए हैं क्लास करने के लिए, देख सकते हैं। इसको अनबॉक्सिंग कर सकते हैं। ब्लूटूथ वाला है। किचन है यार। बड़ा हो रहेगा, छोटा हो रहा है। हाँ ठीक है। कैसे नहा कर आ गए हैं। अब इनको जाना है ऑफिस, खाना पीना खा कर जाएंगे। देखल जरूरी बा। तो अभी हम लोग आ चुके हैं नए वाले ऑफिस पे, और यहाँ भी काम चल रहा है। अभी सबको दिखा सकते हैं, गटरों का काम चल रहा है यहाँ पे। अभी बहुत सारा काम बाकी है। यहाँ मिश्रा जी पूजा कर रहे हैं। ये सारा प्रोडक्ट धीरे धीरे आ रहा है। बहुत सारा कंपनी का प्रोडक्ट है अपने पास, सारा होटल का सप्लाई है। देखिए अभी इनका ऑफिस पे नाश्ता होता। नाश्ता में बा शायद मूंग ह और कौन सी ह, सोयाबीन का दाना, सोयाबीन के दाना, मरचा, नींबू, नमक सब वही में बा। और बहुत लोग कमेंट करके पूछा था कि कौन सी के ऑफिस है, तो ये FMCG के ऑफिस है। जैसे बड़ बड़ कुल कंपनी बाड़ी से टॉप्स बा, निलॉन्स बा, टेस्टी टेस्टो, ये सब के एजेंसी है। फ्रेजन पी बा और ये सब का ऑफिस बा। और अपन जॉब खाती फर्स्ट प्राइस, और फर्स्ट प्राइस कंपनी बा हमनी के, जिनमें अगर आप सभी काम ढूंढल चाहते नहीं, जैसे वेटर, गार्ड, सिक्योरिटी गार्ड, ये सब जितना भी काम बा, अगर आप सभी चाहते नहीं कल तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते नहीं। गूगल पे वेबसाइट बा, फर्स्ट चॉइस इंटरप्राइजेस सर्च करम तो वहाँ नंबर आपको भी मिल जाए, और वहाँ पर जौन जौन सर्विस बा सर्विस के प्राप्त कर सकते नहीं। अगर अर्जेंट जॉब खोजल चाहते नहीं कि हमारा जॉब करे के अर्जेंट बा, तो आप कांटेक्ट करके हमनी के बता सकते नहीं, तो के जॉब हमनी के दे सकते नहीं जा। और लाइव लोकेशन मतलब पटना में ही, और पटना से बाहर भी मिल सकता। और अभी हम जाते हैं क्लास करें। क्लास कैला के बाद ब्लॉग में बना रही जौन जौन हो आज दिनचर्या दिखावल गई। चैनल के सपोर्ट करी जा और अच्छा अच्छा ब्लॉग वीडियो आई, और एक ब्लॉग में बना रही जान तक। अभी हम लोग जा रहे हैं गाड़ी के टायर बदलवाने। वैगनार का टायर खराब हो चुका है। जा रहे हैं अभी गोला रोड। गाड़ी का जो टायर है वो खराब हो चुका है, तो उसको सोच रहे हैं बदलवा दे हम भैया। गोला रोड टायर को चेंज करवाएंगे। देखिए अभी हम लोग गोला रोड पुल उतर रहे हैं, और ट्रैफिक भी है थोड़ा। सुबह से ही मौसम एकदम अच्छा है आज, देख सकते हैं आप सभी लोग।
अगर इस मौसम में लॉन्ग ड्राइव पर जाया जाए तो बहुत आनंद आएगा। देखिए यहाँ पर ट्रैफिक मिल गया, बहुत खतरनाक वाला है। अभी टायर लगवा कर आ गए हैं और गाना बज रहा है, कहीं कॉपीराइट नहीं दे दे। साउंड कम कर देते हैं, नहीं तो मार देगा कॉपीराइट वीडियो पर। और अब जाएंगे अब हम घर पर। टायर लग चुका है, टायर लगवाए, फिर शायद प्रदूषण था उसको बनवाया है। ये सब काम हो गया गाड़ी का कंप्लीट। अब यहाँ से चल दिए घर। आ चुके हैं घर, गाड़ी पार्किंग में लग रहा है। पार्किंग नहीं है, बाहर ही लगा रहे हैं क्योंकि अभी वहाँ सब बाइक लगा हुआ है, रात में लगा देंगे। सामने ही लगा दिए। चलिए अब निकलते हैं। ये देखिए ये टायर है, ये वाला यही बदलाया है, नहीं ये बदलाया है। देखिए तो मतलब स्टेपनी का टायर बदलाया है, स्टेपनी वाला टायर बदलाया है। ये पुराना टायर है। जाने के लिए तैयार हो गए हैं, हम जा रहे हैं जिम। चलिए आप लोगों को जिम में ले चलते हैं। हम और भैया जा रहे हैं जिम।